प्यारे बच्चों, हमारे चैनल का नाम है टू सिस्टर टीवी। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से करें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। सोनू चिड़िया और सुंदर चिड़ा हस्बे मामूल अपने बच्चों के साथ घर में मौजूद थे। चील इस जंगल में पहुंच चुकी थी। उसे कुछ फासले पर खूबसूरत और नरम नरम गोश्त वाले मज़ेदार परिंदों की खुशबू आती है। अब वो ये सोचने लगती है कि वो इन परिंदों का कैसे शिकार करे। वो साथ वाले जंगल में चली जाती है। वो सुंदर चिड़े को चुपके से उठाती है और वहाँ से भाग जाती है। तोते भैया, क्या आपको खबर हुई है? सोनू के घर से उसके शौहर सुंदर चिड़े को चील उठा कर ले गई है। हाँ, मेरे पास रात बंटी कबूतर आया था। इसने मुझे बताया। बंटी कबूतर ने बताया कि वो दाना चुगने के लिए साथ वाले जंगल में गया था। इसने देखा कि चील सुंदर चिड़े को खा रही थी। चील ने ये बिल्कुल भी ठीक नहीं किया। हमें परिंदे होने के नाते सोनू के दुख में बराबर का शरीक होना चाहिए। चल तोते भैया, सोनू और उसके बच्चों के पास चलते हैं। वो अफसोस करने के लिए सोनू चिड़िया के पास चले जाते हैं। सोनू बहन, मैं तुम्हारे दुख को समझ सकता हूँ, लेकिन जो होना था वो तो हो गया। अब तुम दाना लेने के लिए नहीं जाया करोगी। जब तक नीलो और लालो बड़ी नहीं हो जाती, हम दाना खुद ही तुम्हारे घर पहुंचा दिया करेंगे। तोते भैया ने सब परिंदों को कह दिया है कि जो भी परिंदा दाना लेकर आएगा वो तुम्हें भी देगा। काली बिल्ली एक तरफ खड़ी ये सारा मंजर देख रही थी। वाह छोटे परिंदों, वाह, तुमने तो इत्तेफाक की मिसाल ही कायम कर दी। सोनू की तो अब 5 उंगलियां घी में है। सुंदर चिड़े के मरने का सोनू को तो वैसे बहुत ही फायदा हुआ है। ये देख लो, अभी तक ये निकम्मा सोया हुआ है। उठ जा निकम्मे बिल्ले, उठ जा, तेरी तो नींद ही नहीं पूरी होती। बाहर जंगल में निकलकर जंगल की खबर भी ले लिया करो कि वहाँ पर क्या खिचड़ी पक रही है। क्या हुआ, क्यों इतना शोर मचा रही हो? क्या देख आई हो जंगल में? बस तुझे मैं और मेरा शोर ही नजर आता है, इसके अलावा तुझे कुछ नजर ही नहीं आता। काली, आखिर तुम इतने गुस्से में क्यों हो? तुम क्या ऐसा जंगल में देख आई हो कि तुम्हारा गुस्सा कम ही नहीं हो रहा? सब परिंदे सोनू का बहुत ख्याल कर रहे हैं। कभी कोई कुछ लेकर आ रहा है तो कोई कुछ। इसका तो घर अनाज से भर गया है। काली, अगर हमदर्दी के तौर पर परिंदे इसकी मदद कर रहे हैं तो मैं क्या करूं? क्या अब मैं भी मर जाऊं? मुझे तो तुम्हारा दिमाग खराब लग रहा है जो तुम ऐसी बहकी बातें कर रही हो। क्या कहा तुमने? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझे ऐसे कहने की? ऐसा करो, तुम मर जाओ। अरे काली, ये तुम क्या कह रही हो? तुम ठीक तो हो? अरे, मैं कौन सा तुम्हें सच में मरने का कह रही हूँ। बस तुमने तो ड्रामा करना है। आगे की बात मैं तुम्हें भालू के पास जाकर बताऊंगी। वो भालू के पास आती है और उसे आकर सारा प्लान बता देती है। बिल्ला मरने का ड्रामा करेगा और वो तुम्हारे जंगल में रहेगा। हमें खाने पीने के लिए जो सामान मिलेगा इसमें से कुछ तुम्हें भी दे दूंगी। बस तुमने अपना मुंह बंद रखना है। आज अफसोस करने के लिए काली बिल्ली सोनू के पास पहुंच जाती है। बहन, मुझे तो सुंदर चिड़े का सुनकर बहुत दुख हुआ। जैसे ही मुझे पता चला मैं तो बिल्ले को लेकर चली आई। प्लान के मुताबिक काली बिल्ली सोनू से बातें कर ही रही होती है कि वहाँ पर भालू आता है और वो बिल्ले को उठाकर ले जाता है। वो ऊंची ऊंची रोकर अपना नाटक शुरू कर देती है। हाय, ये क्या हो गया? अब मैं क्या करूँगी? मेरा तो एक कमाने वाला था, अब मुझे कौन खाने पीने के लिए देगा?
तुम परेशान मत हो, फिलहाल तुम ये खाओ। मैं बाकी परिंदों को भी कहूँगी कि तुम्हारे बारे में भी सोचें। बिल्ली मज़े ले लेकर सेब खाने लगती है। वो आज बहुत ही ज़्यादा खुश थी। वो आम उठाती है और दूसरे जंगल की तरफ रवाना हो जाती है। आज तो सोनू ने ये खाने के लिए आम ही दिया है। सोनू कह रही थी कि मैं दूसरे परिंदों को भी कहूँगी कि तुम्हारे बारे में सोचें। मैं तुम्हें सब कुछ ला दूँगी। तुमने भूलकर भी इस जंगल से बाहर नहीं निकलना। मिट्ठू काली बिल्ली के लिए आज मछली खरीद कर लाया था। वो सोनू से कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हें गोश्त पसंद है। आज तुम ये खा लो, कल मैं तुम्हारे लिए किसी और जानवर का गोश्त लेकर आऊँगा। काली बिल्ली उसे जल्दी जल्दी खाना शुरू कर देती है और कुछ हिस्सा भालू और बिल्ली के लिए ले जाती है। काली बिल्ली जब उसे खाना देकर जाती है तो बिल्ला मज़े मज़े से खाने लगता है, लेकिन वो भालू को कुछ भी नहीं देता। भालू उसकी तरफ देखता रहता है और वो सारा खा जाता है। भालू को बिल्ली की इस हरकत पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो उसे उठाकर अपने जंगल से बाहर मारता है। बाकी तमाम परिंदों को पता चल जाता है कि काली बिल्ली ने हमसे झूठ बोला है। वो इन पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं और उन्हें अपने जंगल से निकाल देते हैं। देखा बच्चों, झूठ और लालच का क्या इल्ज़ाम होता है। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करना।